वो धन की कमी के कारण दुखी था, पर किसी ने उसकी मदद नहीं की। मदद क्या, जो हमको लूट रहा है वो हमारी मदद करेगा। He was unhappy due to lack of money, but no one helped him. Who would even help? Are those who are robbing us, will they help us? Never. अरे इन लोगों ने भगवान का घर तक नहीं छोड़ा, तो हम इनके बाप थोड़ी हैं, तो लोग हमको छोड़ेंगे। धन की कमी हम गरीबों पर आई है देश के इन महान नेताओं की वजह से, क्योंकि इन्होंने महंगाई इतनी कर दी। Seek the truth that lies within, for that is the only reality. Wake up before it is too late. जब कमाई नहीं बढ़ी तो ये महंगाई आखिर किसके लिए है? किसान का पसीना सस्ता और हर जरूरत महंगी क्यों? क्या यही किसान का सम्मान है? किसान सुबह से शाम तक खाद की लाइन में खड़ा रहता है, 2-2 दिन इंतजार करता है, फिर कहते हैं तारीख निकल गई। वाहरे व्यवस्था, किसान खेती करे या दफ्तरों के चक्कर लगाए? कोई आवाज नहीं उठा रहा है, पर मैं उठाऊंगा इस महंगाई पर मुद्दा। पर दोस्तों, मैं आपके सपोर्ट के बिना कुछ नहीं कर सकता हूं। आप मुझे लाइक व सब्सक्राइब करके सपोर्ट कर सकते हैं। जनता को सोच समझकर अपना वोट देना चाहिए। ऐसे प्रतिनिधि चुनिए जो किसानों की बात सुने, सिर्फ भाषण नहीं, समाधान भी दें। खेत सूख रहे हैं और कुर्सियां मुस्कुरा रही हैं। खाद महंगी, डीजल महंगा, पेट्रोल महंगा, बिजली महंगी, गैस महंगी, और कहते हैं सबका विकास हो रहा है। कहा जाता है कि किसान देश की रीढ़ है, लेकिन अगर रीढ़ पर ही सबसे ज्यादा बोझ डाल दिया जाए तो देश सीधा कैसे खड़ा रहेगा? जिस किसान के सहारे देश का पेट भरता है, वही किसान सबसे ज्यादा परेशान क्यों है? इस सवाल से हर जिम्मेदार व्यक्ति को जवाब देना चाहिए। जो भी सरकार बने, उसे किसान पहले याद रखना चाहिए। किसान मजबूत होगा तभी देश मजबूत होगा। वादों से नहीं, काम से भरोसा बनता है। अगर किसान की आवाज आपको भी सच लगती है तो इस वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। ऐसे ही बेबाक सच सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। जिस किसान के सहारे देश का पेट भरता है, वही किसान सबसे ज्यादा परेशान क्यों है? इस सवाल से हर जिम्मेदार व्यक्ति को जवाब देना चाहिए। जय माता दी, जय माता दी।